कैसी हो वेदिका? ठीक तो हो ना? विश्वास था मुझे कि तुम्हें कुछ नहीं हो सकता, और देखो आज मेरे विश्वास की जीत हुई है। माता रानी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी कृपा से ही मुझे मेरी वेदिका वापस मिल गई। रुक जाओ वेदिका। वेदिका, मैं जानता हूं कि मैंने तुम पर शक किया है, लेकिन प्लीज मुझे मेरी गलती की इतनी बड़ी सजा मत दो। मैं तुमसे माफी मांगने के लिए कब से परेशान था। प्लीज मुझे माफ कर दो वेदिका, मैं तुम्हारा गुनहगार हूं। बहुत नाइंसाफी की है मैंने तुम्हारे साथ, लेकिन शक का जो पर्दा मेरी आंखों पर था वो तो कब का हट चुका है। सिर्फ एक मौका दे दो वेदिका, सिर्फ एक मौका दे दो, प्लीज मुझे माफ कर दो। तुम्हें माफ कर दो ध्रुव? नहीं ध्रुव, तुम्हें माफ करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि उसके लिए मुझे तुम्हारे सारे गुनाह, सारी गलत फहमियां, सारे इल्जाम को भूलना पड़ेगा, और उसे भूलना मेरे लिए आसान नहीं, क्योंकि ये जो हालात पैदा हुए हैं ना ध्रुव, उसके जिम्मेदार तुम हो। सिर्फ तुम, सिर्फ तुम, सिर्फ तुम, सिर्फ तुम। मैं तुम्हारे दिल की हालत समझ सकता हूं। पवित्र अग्नि के फेरे लेते वक्त पति पत्नी कुछ वचनों को एक साथ दोहराते हैं। मैंने तो उन वचनों को ही छुटला दिया। प्लीज प्लीज मुझे मेरी गलती की इतनी बड़ी सजा मत दो, मुझे माफ कर दो। ध्रुव, गुनाहों और गलत फहमियों की परछाइयां सिर्फ यकीन को नहीं, रिश्ते को भी खोखला कर देती है, और हमारा रिश्ता तो कब का खोखला हो चुका है ध्रुव। बस ध्रुव, अब और नहीं सहूंगी मैं, और नहीं सहूंगी मैं। देखा वेदिका, इस मासूम को, वो तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। इसमें कृष्णा की क्या गलती है? मेरे गुनाहों की सजा इस मासूम को मत दो वेदिका, प्लीज। तेरे बिना नहीं रह सकती बच्चा। मैं भी तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता वेदिका। I love you. मैं भी तुम्हारे बिना कहाँ रह सकती हूँ ध्रुव।